बता धाई घुसेर दी सारे का दायो नहीं। सा डॉक्टर बाबू का साई हुआ थी तुरंत धाई पेल दे सूजी। आई गोहा या का कहते डॉक्टर साहब। सुई लगाओ तो का करे तू नहीं दिखात का। आई गोहा मैं न लगवा पा तुम्हारा सुई। रुक जा भैया, आ रहा हो क्या महीने समझ ले लिया हो। यह तो वीडियो का ट्रेलर आ रहा है, पिक्चर तो अभी बाकी आया है। हाँ तो भैया तुम्हें एक काम करेगा, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर देगा। चैनल में पहली बार हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा। कहे से चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो जब मैंने वीडियो डाल तो सबसे पहले तुम्हारे लगे पहुंची। वीडियो पूरा दिखो तो मैंने मजा आई। चलो देखो वीडियो। बता नया साल आने वाला है या डॉक्टर अब बैठा है, अब बताओ जान नहीं देता है। ससुमो मेहरिया फोन की रही कि नवा साल साथे मनावा जाता है, 2-3 दिन के पहले आ जाओ, बताओ जान नहीं देता। यह साथ छुद्दू रेट चला आवत है। आया भाई डॉक्टर साहब हैं कि नहीं आए। जना ही डॉक्टर साहब भाग देते हैं, चल दिमाग ना खराब कर। आया बता दे डॉक्टर साहब इनका कहाँ है। आ खांसी जुकाम पे रहे मुँह का देख तुमका, चाहे खांसी जुकाम पे रहे हो चाहे हगनम परेशान हो, मुँह नहीं है डॉक्टर साहब इनका पता। आया तो कंपाउंडर आ या तुम्हें पता हो या बता दे जल्दी से। देखता अच्छा मुँह भूखी ना दवा नहीं फाड़ रही मार के। एक तो सारा डॉक्टर अन्य परेशान की नहीं है, ऊपर से दिमाग खाया गए। या बता दे डॉक्टर साहब इनका पता तो नहीं किन का कहा था। कहा था वो नहीं के कहा था ज्यादा भूखी ना मुँह दवा। आया बता दे डॉक्टर साहब इनका पता नहीं उठा के खबरी बल पटक दे हूँ तो जीव झाके लागी। करे काजिम बोले मुझसे भला तोरी ऐसी का तैसी मारो जताए के बताइए का सत न रहते। तोरी ऐसी का तैसी मारो संघरे के बताइए कि ना बताइए। तैं से सुकाल के लव कही कंपाउंडर का बन गए तो इंग्लिश झाड़े लागी। तय मुल्का मार के नीक नुआ की नहीं रहे जो तो इलाज न हो दे हमें। तय करे लव कही काम हो इलाज हो से रोक लिया है। अब एक कम हो तो 2-4 लात बबरों में तो अब धोखा से मुका मरबो न की नहीं। बता डॉक्टर साहब अरे कहाँ है। अबे डॉक्टर साहब खाली नहीं चुप ठहर रहो। डॉक्टर साहब इनका बताओ तो क्या हो तो 2-4 लात गचक दो जल्दी जल्दी। ससु लव कही नहीं तो नहीं जा डॉक्टर साहब खाली हो गए हैं। इनका बता दे तो सारे पहले मारो ना खाते। मड़ाई सही कहते कि लातन क्या भूत बातन से नहीं का तो मानती आई। साहब अबर दीजिए अच्छा लात। आज मानो हमारा बढ़िया फड़िया गे मस्त कमाई बे पैसन के। अब चाहे को आवे या चाहे ना आवे हमें बाहर से आए बन गए 1000-2000 इतना बहुत है। का भाई डॉक्टर साहब अरे कहाँ है। देख ले भैया ये अंधेरे के दिखा तो नहीं आए का तुम्हें तकलीफ है। अब भाई पूछ ना खांसी जो काम पेरे है। भाई बोला डॉक्टर साहब इनका बहुत ज्यादा खांसी जो काम पेरे है। कर तुम्हें अभी नहीं दिखाता है कि डॉक्टर साहब महीना हूँ। भाई मजाक करे के टाइम नहीं आए। आया भाई महीन डॉक्टर साहब हूँ दिमाग न खराब कर मौत है। आया भाई मुझसे मजाक करके मूड में नहीं होनी है। उसका कंपाउंडर का पेल क्या होता है उनका पेली हूँ। आया गंगा उजवा ले महीना डॉक्टर साहब पर रहुआ हम। आया भाई डॉक्टर साहब सही आई ना देख बाद में तकलीफ न किने की बाद में भागने के पड़े। आया भगवान विधाता पर रहुआ हम। ठीक अभी जो कहा पर रहा तुम्हें। तब पक्का ठंडिया खा गए तो चड्डी पहने फिर रहा था ना। अब तुम डॉक्टर साहब आओ हाथ लगा के पता कर लिया पता तो करो कहा हुई उनका। तुमका ठंडी से खांसी जुकाम पकड़ ली सी। कुछ ठंडी जुकाम के इलाज हुई कि ना हुई। कहे ना होई ऐसी ना दुकान खोले बैठो मैं। देख भाई पहले से पूछे ले तो बोतल चढ़ाऊं कि ना चढ़ाऊं। मैं तुम्हें बोतल चढ़ाऊं लाइक दिखा तो का। खांसी जुकाम में तुम बोतल चढ़ा दे हो। लागत है डॉक्टर साहब तुम्हारा ऊद पहले नहीं है कुछ। मुँह ऊद पहले तो बहुत है पर सुई लगा दिया था। हाय सुई की बात करे लागे हो। आओ का करो तुम पकड़ के घसीटो मुड़े के बल। गोली वोली में ठीक हो जाए तो बताओ डॉक्टर साहब। हाँ ना ठीक हो गोली में सुई लगा पर जब सुई लेके आवत हो। बताओ धाई घुसेर दी सारे का दायो नहीं। सा डॉक्टर बाबू का साई हुआ थी तुरंत धाई पेल दे सूजी। आई गोहा या का कहते डॉक्टर साहब। सुई लगाओ तो का करे तू नहीं दिखात का। आई गोहा मैं न लगवा पा तुम्हारा सुई। जाओ मोर छरियन भैंसिन का लागत उन तक तो सुई लेके मोर लगावे आए हो। मैं तुम्हारा दवाई करवाही ना पा मैं जा तो करे। जाओ दारे से न जान हो जान तो बताए वंगा का पर रहो। डॉक्टर साहब तुम्हारा दिमाग खराब हो गया मैं अबे गए हूँ। कब भाई इतनी बड़ी सुई लगवाऊं मैं सुई हुई ना लगवाई हूँ। तुम वीडियो का लाइक कर जाओ चैनल में पहली बार हो तो चैनल का सब्सक्राइब कर दो मैं जा तो करे। सुई लगवा ले ठीक हो ये दारे से
बताओ भाई, ये हाल है। सुई देखते है पोई भाई एकदम। चलो भाग जाने अपी का करब। तो तुम्हें वीडियो का लाइक कर दें क्या भला? नहीं तुम्हारे इतनी बड़ी सुई लगा दूं मैं। और चैनल का सब्सक्राइब कर लें है। जब वही के बगल में घंटा आवे तो वही दबा दें है। और माऊ के चुगली का सब्सक्राइब करम ना भूले भला। चलो फिर राम राम, मिला अगले वीडियो में।